दोस्तों, भारतीय ट्रेन में सफर के दौरान आपको यह 3 नियम की जानकारी होनी चाहिए। यदि कोई महिला या बच्चा रात को ट्रेन में बिना टिकट के यात्रा कर रहा है तो टीटी उसे उतार नहीं सकता। नियम नंबर 2, यदि आपकी ट्रेन छूट गई है तो आप ट्रेन को अगले 2 स्टेशन तक पकड़ सकते हो। इस दौरान टीटी आपकी सीट किसी अन्य को नहीं दे सकता। नियम नंबर 3, आपकी डेस्टिनेशन आने से पहले आप अपनी डेस्टिनेशन को टीटी से कहकर बढ़वा भी सकते हो। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें।